नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का वाईटी एजुकेशन पे। और बिहार एसएससी ने एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है आज, यानी कि 9 जुलाई को। चलिए इस नोटिफिकेशन के बारे में जानते हैं और ये क्या अपडेट किया गया है आज के इस वीडियो के माध्यम से ये आप तक हम पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। दोस्तों हम हैं बिहार एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे ये नोटिफिकेशन आपको जारी किया गया है फॉर द इम्पॉर्टेंट नोटिस रिगार्डिंग द लेवल कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस। जी हाँ, एडवर्टाइजमेंट संख्या 060600114 इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे इसको पब्लिश किया गया है रिगार्डिंग द मेंस एग्जामिनेशन 2014। जी हाँ दोस्तों, 2014 के रिगार्डिंग। चलिए मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ यहाँ पे आपके लिए। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो उससे पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे, इस बेल आइकन को दबा के, ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से आपको जा सके। बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और इन सभी नोटिफिकेशन का अगर अपडेट आप तक नहीं पहुँचता है तो प्लीज़ आप हमारा एजुकेशन की 86 का टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लें। उसका लिंक हमने दे रखा है दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन में, तो आप चैनल के डिस्क्रिप्शन पे जैसे ही जाएंगे आपको वहाँ पे उसका अपडेट दे दिया जाएगा। तो यहाँ से आप उसके अपडेट के लिए यहाँ से देख सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से आप उसके अपडेट को डाउनलोड भी कर सकते हैं और यहाँ पे आप हमारे साथ जुड़ भी सकते हैं। एप्लीकेशन टेलीग्राम को ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड करें और यहाँ पर आप हमारे साथ जुड़ जाएँ दोस्तों। अब लिए चलते हैं दोस्तों बीपीएससी की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जहाँ पे ये नोटिस आपको जारी किया गया है। इस नोटिस को आप लोग जरूर ध्यानपूर्वक देखें और इसका अवलोकन करें। दोस्तों यहाँ पे कहा जा रहा है कि आयोग कार्यालय की आवश्यक सूचना विज्ञापन के तहत 8 जुलाई द्वारा विज्ञापन जो विस्तृत कार्यक्रम आयोग की वेबसाइट पर जारी किया गया है, उक्त अनुक्रम के टंकन जांच हेतु, चूँकि देखिए टाइपिंग टेस्ट का यहाँ पर सारा डिटेल आपको डाला गया था कल शाम को 8 बजे। तो टंकन जांच परीक्षा में शामिल होने वाले सभी अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है। क्या सूचित किया जाता है? तो पहला अपडेट है यहाँ से, जी हाँ नोट कर लीजिएगा, कि परीक्षा में संबंधित जितने भी विस्तृत कार्यक्रम के पीडीएफ फॉर्मेट हैं, अभ्यर्थी अपने परीक्षा केंद्र एवं परीक्षा तिथि के संबंध में जानकारी हेतु मुख्य परीक्षा के अनुक्रमान डालकर सर्च करेंगे, जिसमें कि जो कि आसानी से, यानी कि सुगमता पूर्व यहाँ पर परीक्षा में शामिल होने की तिथि और परीक्षा केंद्र एवं समय की जानकारी आपको प्राप्त हो सके। मैंने आपको कल भी बताया था कि आप अपना जो समय सारणी है या किस दिन आपका यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट है, उसकी जानकारी आपको कैसे लेना है, उसको पीडीएफ में कैसे सर्च करना है। दोस्तों अभ्यर्थी को निर्देश दिया जाता है कि परीक्षार्थी परीक्षा केंद्रों पर सीसीटीवी कैमरे की निगरानी में उनकी व्यवस्था की गई है। अतएव यदि सभी कोई भी अभ्यर्थी कदाचार या अन्य प्रकार के अवांछित प्रतियोगिता यानी कि गतिविधियों को देखते हुए इस प्रतियोगिता परीक्षा में संलिप्त होते हैं या पाए जाते हैं तो उनको अभ्यर्थित्व रद्द कर दिया जाएगा। तो ये बस एक छोटा सा नोटिफिकेशन जारी किया गया था आप लोगों के लिए, सतर्क रहिएगा आप लोग। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग की वेबसाइट पे आप लोग विजिट करते रहें। दोस्तों ये जो नोटिफिकेशन कल आप लोग को दिया गया है, मैं आपको दिखलाना चाहता हूँ, इसके रिगार्डिंग ये नोटिस दिया गया है। देखिए यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा इस नोटिफिकेशन को। ये करीब करीब आपको 4500 समथिंग पेज है जो कि आपको जारी किया गया है इस नोटिफिकेशन के जरिए। ये आप नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पे आपका जो रोल नंबर दिया गया है और डेट दिया गया है और शिफ्ट दिया गया है और टाइमिंग दिया गया है, उनको देख के ही आपको जाना है दोस्तों, ठीक है। किस एड्रेस पे जाना है ये भी मैंने आपको कल बताया था। अब सर्च कैसे कीजिएगा मैं एक बार फिर से आपको बता देना चाहता हूँ। तो जैसे ही आप इस पीडीएफ पे क्लिक कीजिएगा तो ये लिंक आपको दिखेगा, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, अपना रोल नंबर यहाँ से डालना है। सपोज मान लीजिए कोई भी एक रोल नंबर डाल के चेक कीजिएगा, उस पर रेड कलर का साइन बन जाएगा, ठीक है। जैसे कि 30000037। तो इन छात्र का यहाँ पर ये अपडेट दिया गया है, जिनको यहाँ पर रेडिश कर दिया गया है, ये ध्यान रखिएगा। इनको मैंने सर्च किया, डेट इनका 13 जुलाई, यहाँ 15 जुलाई को है, शिफ्ट थर्ड में 2 बजे से लेकर 3 बजे तक इनका चलेगा शेड्यूल। आयोन डिजिटल यहाँ पर पाटलिपुत्रा में इनका सेंटर है और ये उसका एड्रेस है पहुँचने का। पटना में ही सारे सेंटर दिए गए हैं।
4500 से भी ज़्यादा प्लस यहाँ पे PDF आपको दिए गए हैं। तो इस PDF को आप डाउनलोड करिए, 4577 है टोटल। ये देख लीजिए पूरा PDF है आपका। इसको डाउनलोड करने बैठिएगा तो बहुत समय लग जाएगा, इसको डाउनलोड करके अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो ये सूचना इसलिए दी गई है कि बहुत सारे छात्र परेशान हो रहे थे कि उनका नाम है या नहीं है। अब बहुत सारे छात्रों का नाम नहीं है, उसको लेकर भी यहाँ पर एक अपडेट दिया गया है। जी हाँ, क्यों, क्या अपडेट दिया गया है तो आपको जानना भी ज़रूरी है। क्या है यहाँ पर अपडेट, तो जिन छात्रों का नाम नहीं है, ठीक है, जिन छात्रों का नाम नहीं है यहाँ पर, वो छात्र क्या करेंगे, आयोग पहुँचिए, आयोग में बात कीजिए कि आपका नाम क्यों नहीं है। मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ, टाइपिंग टेस्ट में आपका नाम क्यों नहीं है। अगर आपने टाइपिंग टेस्ट का फॉर्म भरते समय वहाँ पर एक कॉलम आया था कि हिंदी अंग्रेजी में किस में टाइपिंग आप करना चाहते हैं, तो जिन छात्रों ने यहाँ पे कोई नहीं का ऑप्शन भरा है, यानी कि इनमें से कोई नहीं, हिंदी ना अंग्रेजी, तो उनका यहाँ पे टाइपिंग टेस्ट के लिस्ट में नाम नहीं दिया गया, जैसा कि हमें बताया गया है। मैं आपको बता रहा हूँ। तो अगर आपने फॉर्म भरते समय या फिर जो मेंस का फॉर्म भराया गया था उसमें कुछ त्रुटि की है, तो इसके चलते आपका इस टाइपिंग टेस्ट में नाम नहीं दिया गया। अगर फिर भी आपको यहाँ पर कोई भी डाउट होता है तो आप आयोग जाइए, आयोग में पता कीजिए, क्योंकि लाइव का सवाल है। यहाँ पे आयोग जाएंगे तो वहाँ पे सब कुछ जानकारी जो है स्पष्टता आपको पता चल सकेगी। तो ये जानकारी मैंने आप तक पहुँचाई है। तो आपको क्या करना है, उन छात्रों को, जिन छात्रों का नाम नहीं है इस लिस्ट में, तो आपको क्या करना है, आयोग जाइए, आयोग जाके पता कीजिए कि क्यों नहीं है आपका नाम। वैसे तो फॉर्म भरते समय त्रुटि अगर हुई है तो आपसे, तो ये उस कारण उसका एक कारण बन सकता है यहाँ पे। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको वो सारी जानकारी दी जो कि अपने चैनल के माध्यम से आपको पहुँचा रहे हैं लगातार। लेकिन अगर आप हमारे चैनल YT एजुकेशन पे नए हैं तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब वहाँ आप करें, क्योंकि बिहार SSC का जो भी अपडेट आएगा हम आप तक पहुँचाएंगे दोस्तों। अब नए अपडेट वहाँ पे भी आपको मिलेंगे, नई वैकेंसी को लेकर और साथ ही साथ इनकी परीक्षा की तैयारियों को लेकर। तो लगातार वहाँ पे हम आपको क्लासेस दे रहे हैं आपकी परीक्षाओं को रिगार्डिंग। तो आप लोग वहाँ पर ज़रूर जुड़ें और उसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों। कुछ सिलेबस के वीडियो दिए गए हैं, सिलेबस वीडियो भी आप लोग डाउनलोड कीजिए, पढ़िए, उसको देखिए कैसा वीडियो है आप लोग को, और उसको पढ़ने के बाद अपनी तैयारी में लग जाइएगा। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने वो बिहार SSC के CHSL 2014 को लेकर जो लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट किया गया था उसका अपडेट हमने आपको दे दिया है। तो वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके रिप्लाई ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।